आइए देखते हैं महाकवि दिनकर द्वारा रचित 7 अंकों की रसरथी में तीसरे अंक की कथा कि हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सजस तप कर पीरत लिए कुछ और प्रखर, नशस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए कि सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दया लाती है, सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। कि मुख से न कभी उप कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं, जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत निरत रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को, बड़ खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके, वीर नर के मग में खम ठोंक ठेलता है, जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। कि गुड़ बड़े एक से एक प्रकार छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसी लाली हो, बत का बीच उजाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वो पाता है। कि पीसा जाता जब एक क्षुदंड, झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती लल्लाओं का श्रृंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। कि वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित इसकेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ। कि जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया, जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोड़ते हैं पल पल, और सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही। कि वाटिका और पथ एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधड़ आता अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में साल न मिलते हैं। कि कंकरियाँ जिनकी से सुगर छाया देता केवल अंबर, विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियाँ सुनाती हैं। कि जो लाक्षा ग्रह में जलते हैं वे ही सूरमा निकलते हैं। कि बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है। कि वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम से, धूप धाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। कि मैत्री की राय बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेशा लाए। क्या कहा भगवान ने कि दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर असीना उठाएंगे। लेकिन दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। क्योंकि जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। हर ने भीषण ओंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। ये देख गगन मुझ में लय है, ये देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल, अमृत फूलता है मुझ में, संघार झूलता है मुझ में, उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल बचिस्तर विशाल, भुज परबंध को घेरे हैं, मैनाग मेरु पग मेरे हैं, दीप्ते जो गिर नक्षत्र निकर सब है मेरे मुख के अंदर। कि दीर्घ हो तो दृश्य कांड देख मुझ में सारा ब्रह्मांड, चराचर जीव जगह क्षर अक्षर नसुर मनुष्य सुरजात अमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सहित सहस्र मंद्र, सतकोश कोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोश जिष्णु जलपद धनेश, सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंड धर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे, बांध इन्हें। भूलोक अतल पाताल देख, गता और अनागत काल देख, ये देख जगत का आदि सृजन, ये देख महाभारत का रण, मृतकों से पटी हुई भू है पहचान, कहाँ स्मृतु है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। कि जिह्वा से करती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन पड़ जाती, मेरी दृष्टि जिधर हंसने लगती है, शिष्ट उधर मैं जब भी मूंदता हूँ, लोचन छा जाता चारों ओर मरण, बांधने मुझे तो आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है, ये मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन, सोने को साध न सकता है वह मुझे बांध कब सकता है, हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले अब मैं भी जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब रण होगा जीवन जया की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर बरसेगी भूपर भग्न प्रखर फर्ण, शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुँह खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, बिस्माण बूंद से छूटेंगे, वायस काल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे, आखिर तो भूसा ही होगा, हिंसा का पर्दा ही होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे चुप थे या थे बेहोश खड़े, केवल 2 नरनाग आते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे, जय जय भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कड़ सुखचाया सा आ मिला चकित भरमाया सा,
हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा है, अब शेष नहीं कोई उपाय हो विवश, हमें धर्म धरना है, 36 समूह को मरना है। कि मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विस्व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो, काम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मत गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्तधार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन बिछड़ बिल्लाएंगे बच्चे, अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, कि शांति को छिपा किस ओर धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, यहाँ एक बात ये तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राग न भी टल सकती है। पा तुझे धन है दुर्योधन, तू एकमात्र, उसका जीवन तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उससे, तू संग ना उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या घटनी घटना करा तू पिता कुछ का प्रथम लाल बंसूर, तो अनादर सहता है, पांडव कौरव के दल में रहता है। सर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सताया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर प्रेम बसा, दुश्मन के घर निज बंधु मानता है पर को, और कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, आप कहा मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे है, जहाँ 5 भ्राता तेरे बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे। और भगवान क्या कहते हैं आगे, कि कुंती का तो ही तन ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पर त्राण भीम पहनाएगा, धर्माधिप चमर चमर डुलाएगा, पैरे पर पाथ पिरवर होंगे, सहदेव नकल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रणनायास रुक जाएगा, क्रूराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। और क्या कहते हैं वासुदेव, कि कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, ये मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भाभी सोख सके। सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तने गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी है माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मर्द से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ, गिला ने बिथा जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो सिसको निकाल धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नार नहीं। कि हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना दे कुछ भी कहिए, सुनना न चाहते तनिक श्रवण। जिस माँ ने मेरा किया जनन वह नार नहीं, कुलपाली थी, सरपड़ी परम विकराली थी, पत्थर समान उसका ही था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पैर भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भाव मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जात गोत्र से हीन दीन, राजाओं की सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था कैसे शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तभी तो कटी नहीं। कि मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था, सब देख रही थी दस पिता, माँ की ममता पर हुई वृथा, छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी, 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चोर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही है, क्या हुआ क्या बगलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुध के धनधाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस वैसे भरी रही तज मुझे दूर हट खड़ी रही, वह पाप अभी भी है मुझमें, वह साप अभी भी है मुझमें। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। और आगे क्या कहता कर्ण, कि सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, कैसे मैं पूर्ण चरित्र हुआ, कुंती का क्या चाहता है हृदय मेरा, सुख या पांडव कीजिए, यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है, मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा बीता एक समय जब यह समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विस्व्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वंग लगा करके अंचल के तली छिपा करके चुम्बन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तजू किसको, हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ, किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। कि अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समझ सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता सी है, बढ़कर सोदर भ्राता सी है। राजा रंग से बना करके यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत की ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजन्म दिया उसने।
है ऋणी कर्ण का रोम रोम जानते सत्य, सूर सोम तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है, सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केसों में उसे न छोड़ूंगा। और क्या कहता है कर्ण कि सच है मेरी है आस उससे मुझ पर अटूट विश्वास उससे, हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर, पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा, रहे साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया, अब जब विपत्ति आने को है, गंगोर पिले छाने को है, तो उसे भागे जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तन जिसको किसको होगा इसका प्रत्यय संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, ये कर्ण बड़ा पापी निकला, मैं ही न सोऊंगा, विषम ढंग अर्जुन को भी होगा कलंक, सब लोग कहेंगे डर कर ही अर्जुन ने अद्भुत नीत कही गई, चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया, कोई ना कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा, तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे, मिट्टी समान लोभी लालची खाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा, जो आज आप कह रहे यार कुंती के मुख से कृपाचार सुन, वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते, मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते उनको, लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली, है बीच नदी की धारा है, सूझता न कूल किनारा है, ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे, धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। अरे कहता है केशव से कि इस झूठ मूठ में रस क्या है केशव, ये सुयस क्या है। और कहता है कर्ण कि सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका, अपना नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं, विक्रमी पुरुष केवल, लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का दर, अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है, सब उससे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं, कुल गोत नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा, कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया, अब वंश जगत भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है, लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने पेड़ से बिचलूंगा क्या, रण में कुरुपत का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण, हे कृष्ण यही गति मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। और देखिए मित्रता को क्या बताता है कर्ण कि मैत्री की बड़ी सुखद छाया शीतल हो जाती है, कया धिक्कार योग्य होगा वह नर जो पाकर भी ऐसा तुरवर वो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है, जिस नर की बाह गई मैंने, जिस तर की छा गई मैंने, उस पर न वार चलने दूंगा, कैसे कुठा चलने दूंगा, कि जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन धरती की, तो क्या है बिसात आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुर्बत के चरणों पर धर दूं, इसलिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मैं चलता हूँ, यदि चले बज दुर्योधन पर, ले लूँ बढ़कर अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। और कहता है कि सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा कुरुराज ताज, लड़ना पर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा, मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है, कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सम्राट चाहता मैं कब हूँ, क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना, जीवन का मूल समझता हूँ, इसलिए धन को मैं धूल समझता हूँ। क्या बात है कर्ण के अंदर कि धनराशि, यार कहता है आगे कि धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं, भुजबल से कर संसार विजय, अगले समृद्धियों का संचय दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल दान की देव सरता निर्मल, करतल से जड़ती रहे सदा, निर्धन को बढ़ती रहे सदा। कहता है कि तुझ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नरकर प्राप्त विभव, चिंता प्रभु तत्त्यल्प हास, कुछ चाकचिक कुछ क्षण विलास, पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है, मुझसे मनुष्य जो होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को, जग से न कहीं कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं, प्रासादों के कनकाब शिखर होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ ना होता है, कंचन पर कभी न सोता है, बसता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन, क्या कटु सत्य कह रहा है जीवन का कि होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तपशील, सत्ता क्रीट मण में आसन करते, मनुष्य का तेज हरण नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। आगे कहता है कि चांदनी पुष्प छाया में पल नर भले बने सुमधर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आता बंधन में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, पीते सौ बार फिर बातों में, सारा आकाश है जिनका बिस्तर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फड़बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं, मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर सकता न किसी भी उसे छोड़, रणखेत पाटना है मुझको, ही पास काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने पिले गहराता है, रह रहकर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं, चाहता तो मैं कूद पड़ूँ, जीतूँ की समर में डूब मरूँ। कहता है कि अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव, धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे, तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा,
पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी ये जन्म कथा गोपन मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसा हो वैसे दबा रहिए। वे ऐसे जान यदि पाएंगे सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट हुए पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर, हो सिद्ध समर के शीघ्रकार, रण में ही अब दर्शन होंगे, सर से चरण स्पर्शन होंगे, जय हो दिनेश नभ में बेरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। अंतिम छंद इस प्रकार है कि रथ से राधे उतर आया, हर के मन में विस्मय आया, बोले कि वीर सतवार धन तुझसा न मित्र कोई अनन, तू कुरपत का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। लगे तो लाइक सब्सक्राइब धन्यवाद। जरूर करें।